सो अगर मैं यहाँ पे अगर दरवाज़ा खोल के बाहर दिखाऊँ आप लोगों को तो मौसम भाई ज़बरदस्त तूफ़ानी मौसम है। बहुत हवा चल रही है, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। पता नहीं आप लोग देख पा रहे होगे कि नहीं, पर बहुत ज़्यादा बिजली कड़क रही है और बारिश हो रही है। मौसम बहुत ख़राब हो चुका है। तेज़ बहुत